नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने इस यूट्यूब चैनल में। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि एसएससी सीजीएल और सीएचएसएल 2017 के जो स्किल टेस्ट्स हैं उसकी डेट्स मैंने इससे पहले वाले नोटिस या फिर ये कहें कि इससे पहले वाली वीडियो में आपको बता दिया था आईटीआई रिप्लाई के थ्रू। लेकिन आप में से काफ़ी सारे कैंडिडेट्स ऐसे थे जो इस बात पे क्वेश्चन रेज कर रहे थे कि ये जो आरटीआई है वो एडिटेड है या फिर फेक है। तो उन सभी की जानकारी के लिए मैं आपको बता दूं कि देखिए, मेरी तरफ से जो भी डाटा रिलीज़ कर दिया जाता है या फिर जो भी इंफॉर्मेशन मैं आपको देता हूँ, उस अगर ऑथेंटिक सोर्स मेरे पास होता है तो ही मैं आपको वो इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करता हूँ। वरना मैं आपको क्लियरली कह देता हूँ कि एट योर रिस्क आप इस चीज़ को अप्लाई कर सकते हैं। इस बात की कंफर्मेशन 100% नहीं है। लेकिन अभी जो मैं आपको इन्फॉर्मेशन बता रहा हूँ, तो ये जो नोटिस आया है एसएससी की तरफ से, ये आप अपनी रीजनल वेबसाइट्स पर चेक कर सकते हैं और इसमें क्लियरली डेट्स मेंशन कर दी गई हैं। साथ ही साथ ये भी दिया गया है कि आप अपना एडमिट कार्ड फॉर डीवी एंड स्किल टेस्ट इजीली डाउनलोड कर सकते हैं विद इन नेक्स्ट फ्यू डेज, जो कि आपकी रीजनल वेबसाइट्स पर अवेलेबल हो जाएगा। तो मैं आपको दिखाता हूँ कैसे आप अपना नोटिस डाउनलोड कर सकते हैं और इस नोटिस में क्या दिया गया है वो भी मैं आपको बताता हूँ। लेके चलता हूँ आपको उस ऑफिशियल रीजनल वेबसाइट पर एसएससी की। पहले हम बात कर लेते हैं नॉर्थ रीजन की। जी हाँ, मैं लिंक ओपन कर रहा हूँ यहाँ पर एसएससी एनआर का, जी की एसएससी नॉर्थ रीजन की ऑफिशियल वेबसाइट है। जैसे ही आप एसएससी एनआर पर क्लिक करते हैं तो जी आपका जो फर्स्ट पेज है एसएससी एनआर का वो ओपन हो जाता है। आप इसे ऊपर स्क्रॉल कीजिए और जो फर्स्ट नोटिफिकेशन आपको दिया गया है ये आप देख पा रहे हैं कि इम्पोर्टेंट नोटिस फॉर सेलेक्टेड कैंडिडेट्स ऑफ सीजीएल 2017। ये आपको नोटिस दिया गया है जिसे कि आप डाउनलोड कर सकते हैं आसानी से। और आप देख सकते हैं कि इस नोटिस में क्या दिया गया है। मैंने ये नोटिस ऑलरेडी डाउनलोड कर दिया है और अब मैं आपको ले चलता हूँ इस नोटिस पर, बताता हूँ कि क्या दिया गया है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि ये नोटिस दिया गया है और इसमें क्लियरली मेंशन किया गया है स्क्रोलिंग नोटिस टू बी अपलोडेड ऑन एसएससी वेबसाइट सून। जो एसएससी की सेंट्रल वेबसाइट है जो कि ऑल ओवर रीजनल एसएससीज की जो एक यूनिट की ये कहें कि ssc.nic.in जो ऑफिशियल वेबसाइट है, वहाँ पर भी बहुत जल्दी ये नोटिस अपलोड कर दिया जाएगा। और उससे पहले ये रीजनल वेबसाइट्स पर ऑलरेडी आ चुका है। क्लियरली आप मेंशन देख सकते हैं, यहाँ पे क्लियरली दिया गया है DVCPT DSET for CGL 2017 will be conducted from 15th of June 2019 to 31st of July 2019. Admit cards will be uploaded shortly. मतलब साफ है कि जो मैंने आपको इन्फॉर्मेशन इससे पहले वाली वीडियो में दी थी, जो कि आरटीआई रिप्लाई में आपको इन्फॉर्म किया गया था, जिससे कि आप बहुत सारे लोग जो क्वेश्चन रेज कर रहे थे, ये कहीं ना कहीं उन लोगों के लिए एक एसएससी की तरफ से ही होलसम प्रूफ है कि जो कि आप इसे क्लियरली देख सकते हैं। आप खुद भी इसे डाउनलोड कर सकते हैं, इसका लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और इसमें क्लियरली मेंशन्ड है कि जो मैंने आपको डेट्स बताई थी वही एक्चुअल डेट्स हैं। और इसके साथ साथ आप नीचे स्क्रॉल करेंगे तो एक और जो इसके साथ साथ कॉम्प्लीमेंट्री नोटिस दिया गया है वो यहाँ पर दिया गया है कि कैंडिडेट्स आर दिया गया है एसएससी एनआर रीजन के लिए। आपके रीजन का अगर अवेलेबल है तो आप अपनी रीजनल वेबसाइट पर जाकर चेक कर सकते हैं। अ, और साथ ही साथ अपनी जो भी आपकी डॉक्यूमेंट्स हैं, डॉक्यूमेंट्स की तैयारी है, मतलब अगर आपके पास कोई डॉक्यूमेंट नहीं है, फर्निश्ड नहीं है, तो आप उसे ज़रूर से जनरेट कर प्रोड्यूस कर सकते हैं बिफोर द टाइम, बिफोर एट हैंड, ताकि आपको बाद में एकदम से दिक्कत ना हो फेस करनी पड़े। तो इस वीडियो में बेसिकली यही बताया गया है कि आपकी जो डेट्स हैं वो कंफर्म हो गई हैं और ये ऑफिशियल नोटिस भी आप अपनी रीजनल वेबसाइट पर डाउनलोड कर सकते हैं। इसके साथ साथ नोटिस में नीचे एक और जो इम्पोर्टेंट इंस्ट्रक्शन दी गई है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए, जिसमें कि बताया गया कि आपको अपने डॉक्यूमेंट्स किस तरीके से प्रोड्यूस करने हैं और क्या क्या उनकी जो डेडलाइन डेट्स हैं वो चीज़ के बारे में बताया गया है। तो जो मोस्ट इम्पोर्टेंट या ये कहूँ कि जो मोस्ट कंट्रोवर्शियल टॉपिक रहता है वो रहता है ओबीसी कैंडिडेट्स के लिए। तो यहाँ पर दिया गया है कि ओबीसी कैंडिडेट्स हैव टू मेंशन द दो जो आपकी ओबीसी कैंडिडेचर है वो आपकी सेंट्रल लिस्ट में होना चाहिए। जी हाँ, वो आपका सेंट्रल लिस्ट का ओबीसी होना चाहिए। अगर आप किसी पर्टिकुलर स्टेट के ओबीसी कैंडिडेट हैं तो वो चीज़ यहाँ पर अप्लाई नहीं होगी। ये चीज़ आप क्लियर कर लीजिए। और अगर आपको डाउट है कि आप सेंट्रल में ओबीसी में आते हैं या फिर स्टेट ओबीसी हैं, तो ये चीज़ आप अपने गूगल कर सकते हैं और आप अपना स्टेटस जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। और एक और इन्फॉर्मेशन जो यहाँ पर दी गई है उन कैंडिडेट्स के लिए जो कि नॉन क्रीमी लेयर स्टेटस आपको प्रोड्यूस करना पड़ेगा ओबीसी कैंडिडेट्स को। और जो डेट है, जो डेडलाइन डेट दी गई है, ये दी गई है आपकी 16/6/2017।
जी हाँ, 16/6/2017 की जो डेट दी गई है, इससे आपका वो जो है नॉन क्रीमी लेयर सर्टिफिकेट, ये इससे पहले का होना चाहिए। यहाँ पे क्लियरली मेंशन किया गया, मस्ट इंश्योर दैट ही डज नॉट फॉल इन क्रीमी लेयर ऑन 16/6/2017, मतलब कि 16 जून 2017 तक आपका जो क्रीमी लेयर सर्टिफिकेट है वो आपका नॉन क्रीमी लेयर सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए। क्योंकि उसके बाद अगर आपने शायद बनवाया तो उस चीज़ की वैलिडिटी नहीं होगी, जहाँ तक मेरा आइडिया। उस बात को आप एक बार ज़रूर से वेरीफाई कर लीजिएगा। तो इस बारे में, क्योंकि मुझे थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन कम है, तो मैं आपको ज़रूर एडवाइस करूँगा कि आप इस चीज़ को दोबारा से कहीं से कंफर्म कर लीजिएगा, क्योंकि रॉन्ग इन्फॉर्मेशन आप लेकर जाएंगे मुझसे तो डेफिनेटली आपको ही कहीं ना कहीं लॉस होगा। और मैं नहीं चाहता कि आप अगर से किसी भी तरीके से जुड़े हैं तो आपको किसी भी तरीके का कोई लॉस हो। इसके साथ साथ अगर सेकंड पॉइंट की बात की जाए, तो सेकंड पॉइंट में दिया गया है, कैंडिडेचर ऑफ दोज कैंडिडेटर्स विल रिमेन कैंसल्ड, जो जो लोग कि अपने डॉक्यूमेंट्स प्रोड्यूस नहीं कर पाएंगे। और यहाँ पर भी एक डेडलाइन डेट दी गई है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं पॉइंट 2 में। यहाँ पर दी गई है 1 अगस्त 2017। ये आपके एप्लीकेशन फॉर्म में भी दी गई थी। क्योंकि ये सीजीएल का एग्ज़ाम है तो यहाँ पर आपको ग्रेजुएशन डिग्री कंपलसरी थी। तो अगर आपका रिजल्ट ग्रेजुएशन का इस डेट से पहले या फिर इस डेट को डिक्लेयर कर दिया गया था और आपकी कोई भी बैक या री अपीयर नहीं थी, आपकी जो भी ग्रेजुएशन है, बीटेक बीएससी जो भी आपने किया है, बीए प्रोग्राम व्हाट्सोएवर इट में भी, तो उसका पूरा रिजल्ट आपके पास होना चाहिए बिफोर दिस डेट। और या फिर इस डेट को जो आपका सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट है उस पर इस बात की स्टैम्प होनी चाहिए कि आपका रिजल्ट इस डेट को या फिर इससे पहले रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया गया था, अन्यथा आपका जो कैंडिडेचर है वो कैंसिल कर दिया जाएगा। और ध्यान रहे कि आपकी कोई भी री या बैक नहीं होनी चाहिए, नहीं तो आपको बाहर कर दिया जाएगा इस पर्टिकुलर एग्जामिनेशन से। और साथ ही साथ एक और जो नेक्स्ट पॉइंट है वो आप देख पा रहे हैं कि जो डेट ऑफ बर्थ है वो आपका क्लास 10th का जो सर्टिफिकेट होता है वो आपका काम करेगा। और फॉर एज रिलैक्सेशन अपर एज लिमिट द अप्रोप्रिएट सर्टिफिकेट क्राइटेरिया, जो कि आपके 2017 की नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हैं, वहाँ पे भी आपको मिल जाएगा। और ये एज रिलैक्सेशन जो भी आपको कैटेगरी के स्टूडेंट्स या कैंडिडेट्स हैं उनके उनके लिए ही मैटर करता है। साथ ही साथ देख सकते हैं नेक्स्ट वाला है, एस सी एस टी कैटेगरीज मस्ट सबमिट देयर कास्ट सर्टिफिकेट। और ये कास्ट सर्टिफिकेट भी एज पर एनेक्चर होना चाहिए। एज पर एनेक्चर का मतलब है कि जो पर्टिकुलर डिटेल्स उसमें फर्निश मांगी गई है, या आप देख सकते हैं कि 2017 की नोटिफिकेशन डाउनलोड करके जो डिटेल्स उसमें मांगी गई हैं वो डिटेल्स आपके जो, अगर आपका वैलिड आपके पास जो अपना कैटेगरी सर्टिफिकेट है तो उसमें ऑलरेडी मेंशन्ड होती है, नया बनवाने की कोई ज़रूरत नहीं होती, वो चीज़ उसमें ऑलरेडी होती है। आपको बस एक बार कंफर्म करना है कि जो भी नंबर्स या जो भी चीज़ दी गई है वो चीज़ आपकी जो आपके पास है उसमें दिया गया है। और इसके बाद जो नेक्स्ट दिया गया है वो है एक्स सर्विसमैन के कैंडिडेट्स के लिए। एक्स सर्विसमैन कैंडिडेट्स के लिए यहाँ पर एक इन्फॉर्मेशन दी गई है कि जो एक्स सर्विसमैन कैंडिडेट्स हैं मैट्रिकुलेट, जो कि ग्रेजुएट्स नहीं हैं, जो मतलब सिर्फ 10th क्लास करने के बाद डिफेंस सर्विसेज में चले गए थे, इंडियन एयरफोर्स में, नेवी में या फिर आर्मी में, और उन लोगों का अगर यहाँ पर एक्स सर्विसमैन के थ्रू उनका सिलेक्शन हुआ है, तो उनकी जो मिनिमम ड्यूरेशन ऑफ जॉब है जो आप सर्विस करके आए हैं वो आपकी 15 ईयर्स होनी चाहिए। उससे कम है तो आपको इस चीज़ का बेनिफिट नहीं मिलेगा। और अगर आपने सिर्फ 10th ही पास करी है और आपकी 15 ईयर्स से ज़्यादा सर्विस है तो ही आपको सी ग्रुप की सर्विसेज के लिए कंसिडर किया जाएगा, सी ग्रुप की सर्विसेज के लिए कंसिडर किया जाएगा। और आप देख सकते हैं कि इसके बाद जो दूसरा दिया गया है उसमें दिया गया है कि जो नॉन ग्रेजुएट हैं, या फिर जो 15 ईयर्स जिन्होंने कंप्लीट नहीं की है, तो वो चीज़ उन लोगों के लिए यहाँ पर एक वो है कि दे विल नॉट बी एलिजिबल फॉर दिस एग्जामिनेशन। तो ये चीज़ आप ज़रूर नोटिस कर लीजिए, आप कैलकुलेट कर सकते हैं और आप अपने हिसाब से डिसीजन ज़रूर ले सकते हैं। इसके बाद जो नीचे दिया गया है एक और पॉइंट इम्पोर्टेंट, एज रिलैक्सेशन इज नॉट एडमिसिबल टू द सन्स एंड डॉटर्स ऑफ ऑन डिपेंडेंट्स ऑफ एक्स सर्विसमैन। कि जो एज रिलैक्सेशन है, अगर आपके एक्स सर्विसमैन हैं पेरेंट्स या फिर फादर मदर जो भी, तो उनके जो डॉटर्स या उनके डिपेंडेंट्स हैं उनको एज रिलैक्सेशन नहीं दिया गया। डेफिनेटली ये एक कह सकते हैं कि सेटबैक हो सकता है काफ़ी स्टूडेंट्स के लिए।
तो आप इस चीज़ को ज़रूर ध्यान से पढ़ें और एक एक वर्ड का काफ़ी अच्छे से मीनिंग समझ के तो ही आप अपनी जो डॉक्यूमेंट्स है वो प्रोड्यूस करें। और अगर आप 2018 की तैयारी कर रहे हैं तो आप इस चीज़ के लिए थोड़ा सा टाइम ज़रूर बाद में निकाल सकते हैं। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं कि आपके डिस्क्रिप्शन में काफ़ी सारी वीडियोस का लिंक दिया गया है। आप किस तरीके से सीपीटी सीएचएसएल और सीजीएल के डी सेट की टाइपिंग जो टेस्ट होता है उसकी तैयारी कर सकते हैं। इससे रिलेटेड काफ़ी सारी वीडियोस बहुत अच्छे से प्रोड्यूस करी गई हैं और सब कुछ समझाया गया है आपको कि किस तरीके से आपका टेस्ट होता है, कैसे आपका डीवी होता है, कैसे आपको चॉइस फिलिंग करनी होती है। तो आप डेफिनेटली उसके थ्रू जा सकते हैं, एक बार डिस्क्रिप्शन में वीडियोस चेक कर सकते हैं। और बने रहिए हमारे साथ लेटेस्ट न्यूज़ लेटेस्ट अपडेट के लिए। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी और ऑथेंटिक चीज़ें आपको चैनल पर मिलती हैं तो आप डेफिनेटली इसे सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए सभी व्हाट्सएप टेलीग्राम और फेसबुक ग्रुप्स पर। थैंक यू, थैंक्स अ लॉट।